الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد عن عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنهما أنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم نعمتان مغروم فيهما كثير من الناس الصحة والفراغ رواه البخاري اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم اللہ تبارک و تعالی نے دنیا کی بے شمار مخلوقات کو بے شمار نعمتیں عطا کی ہیں, طرح طرح کی نعمتوں سے اللہ نے اپنی مخلوقات کو نوازا ہے. قرآن خود کہتا ہے وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا, اگر اللہ کی نعمتوں کو تم کاؤنٹنگ کرنا چاہو, شمار کرنا چاہو, گننا چاہو تو اس کو گن نہیں سکتے, شمار نہیں کر سکتے. اللہ کی بے شمار نعمتوں میں سے اس روایت کے اندر, اس حدیث کے اندر اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دو نعمتوں کو ذکر کیا ہے اور یہ فرمایا ہے کہ یہ اللہ کی ایسی دو نعمت ہے کہ انسان اس کی قدر نہیں کرتا ہے. انسان ان دونوں نعمتوں کے سلسلے میں بالکل دھوکے میں پڑا ہوا ہے. دراصل حدیث کی جتنی کتابیں ہیں تقریباً تمام کتابوں میں الگ الگ چیپٹر اور الگ الگ مضامین کی احادیث کتاب کے لکھنے والوں نے درج کی ہے, بیان کی ہے. انہی موضوعات اور انہی چیپٹر میں سے ایک چیپٹر ہوتا ہے زہد کا رکاب, یعنی ایسی روایت اور ایسی حدیث کہ جس حدیث کو سننے اور سمجھنے کے بعد انسان کا دل نرم پڑ جاتا ہے. انہی روایتوں اور انہی احادیث میں سے ایک روایت یہ ہے جو آپ حضرات کے سامنے میں نے پڑھی ہے. امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اس روایت کو اپنی کتاب میں اس چیپٹر کے بالکل شروع میں لایا. اس کا مطلب ہے کہ یہ روایت اور یہ حدیث انتہائی عام روایت اور انتہائی قیمتی حدیث ہے. اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دو نعمتیں, نمبر ایک تندرستی صحت اور نمبر دو وقت سمے ٹائم, یہ دو ایسی اللہ کی نعمتیں ہیں کہ تقریباً ہر انسان کو کسی نہ کسی طرح سے ملی ہوئی رہتی ہے, لیکن ہم اور آپ یعنی کہ انسان ان نعمتوں کی قدر نہیں کرتا. چنانچہ اس میں سے یہ جو پہلی نعمت ہے صحت تندرستی, مرزا غالب جو اردو کے بہت بڑے شاعر گزرے انہوں نے کہا تھا کہ تنگ دستی اگر نہ ہو غالب تندرستی ہزار نعمت ہے. آدمی کے گھر میں تھوڑا بہت مال ہو جائے اور بیماری نہ ہو, صحت اور عافیت کے ساتھ زندگی گزر رہی ہو تو یہ بہت بڑی نعمت. گھر میں اگر لاکھوں ہیں کروڑوں ہیں لیکن آپ بیمار ہیں تو وہ لاکھ اور کروڑ کچھ نہیں سمجھ میں آئے گا, اس کی کوئی قیمت نہیں ہوگی. خاص طور پہ
उन हजरात को सेहत की कदर और कीमत पूछिए जो अभी मौजूदा वबा यानी COVID-19 कोरोना के अंदर मुबतला हो गया था और होने के बाद अल्लाह ने उनको सेहत दे दी। उनसे पूछिए कि सेहत और तंदुरुस्ती कितनी बड़ी है। जब सांस फूलने लगता था, सांस लेने में तकलीफ होती थी, ऑक्सीजन का लेवल कमता जा रहा है, मौत बिल्कुल सामने नजर आ रही है, उस वक्त सेहत और तंदुरुस्ती की कीमत ज्यादा मालूम होती है। जब देखता है बंदा कि पता नहीं और मेरी जिंदगी है या नहीं। बाद हजरात के बारे में आप लोगों को भी रिपोर्ट मिली होगी, मेरे दोस्त आसाम में थे, वो वेंटिलेटर में थे और उन्होंने शायद उनको एहसास हो गया कि बहुत ज्यादा ऑक्सीजन की कमी होती जा रही है, लेवल बिल्कुल डाउन होते जा रहा है। मजबूरन उसने जो कुछ नाक में मुंह में लगा हुआ था गुस्से से उसको खोल खाल के फेंक दिया क्योंकि वो जिंदगी से मायूस हो चुका था। तो सेहत की कदर और सेहत की कीमत खास तौर पे उनसे पूछा जाए जो वाकईतन किसी मोहलिक बीमारी में मुबतला हो चुका हो। अल्लाह के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इस सेहत की, इस नेमत की कदर करो। इब्तनी फंक्शन कबल फंक्शन, पांच चीजों को गनीमत समझो, पांच चीजों की कदर कर लो। पांच चीजों से पहले उनमें से एक है सेहत का कबल सुकमित, अपनी सेहत की कदर करो, अपनी तंदुरुस्ती की कदर करो, कबल इससे कि तुम बीमार पड़ जाओ। मेरे नौजवानों, मिर्जा गालिब ने तो कहा था कि तंग दस्ती अगर ना हो पाए, लेकिन एक अल्लाह वाले बड़े बुजुर्ग मौलाना अहमद प्रताप गली रहमतुल्लाह अलैह ने इस शेर को थोड़ा सा बदला और ये कहा कि तंग दस्ती अगर चे हो अहमद, थोड़ा सा फर्क है, तंग दस्ती अगर चे हो अहमद, तंदुरुस्ती हजार नेमत है। चाहे फख्र पापा हो, गुर्बत हो घर में, लेकिन अल्लाह ताला अगर सेहत और आफियत के साथ रखता है तो माल दौलत के मुकाबले में तंदुरुस्ती अल्लाह की बहुत बड़ी नेमत है। इसी को शायद इंग्लिश में आप अल्लाह कहते हैं हेल्थ इज वेल्थ, तंदुरुस्ती हजार नेमत है या बहुत बड़ी नेमत है, जो भी कह लीजिए। तो अल्लाह की बहुत सारी नेमतों में से एक नेमत ये सेहत है, आफियत है, तंदुरुस्ती है और अल्हम्दुलिल्लाह हमको और आपको अल्लाह की तरफ से ये नेमत मिली हुई है। किसी की नेमत की कदर करने का मतलब बुजुर्गों ने लिखा है कि तीन बातों का ख्याल रखना। किसी भी नेमत का, अल्लाह की किसी नेमत का हक अदा करना है तो उसके लिए तीन काम करना है। नंबर एक, उस नेमत की कदर करो, सेहत की कदर करो, तंदुरुस्ती की कदर करो। कोई ऐसा काम न किया जाए जिससे हमारी सेहत बिगड़ जाए, जिससे हमारी तंदुरुस्ती खराब हो जाए। जो काम बीमारी को लाने वाला है ऐसे काम से मुस्तकिल तौर पे परहेज करना चाहिए। चुनाचे कोरोना वबा के इस काल में और इस मुद्दत में मुख्तलिफ उलमा इकराम ने आप हजरात को बताया होगा कि सरकार का जो गाइडलाइन है ये कोई गलत नहीं है। कुरान और हदीस में भी इस तरह की बातें मिलती है, यानी हर ऐसी चीज से अपने आप को बचा कर रखिए जिस चीज से बीमारी आती है। बार हजरात ये कह देते हैं कि मौलाना बीमारी तो अल्लाह की तरफ से आती है, हम चाहे एहतियात करें या ना करें। मेरे नौजवान साथियों, हदीस में आता है अल्लाह के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास ताइफ के इलाके से एक जमात आई और उन्होंने आकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा कि आप अपने हाथ पर हमारा हाथ रखकर बैत कर लीजिए, हमको मुसलमान बना लीजिए। उस पूरी जमात और टीम में एक शख्स था जिसको कोल की बीमारी थी। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तमाम लोगों को बयान किया,
लेकिन उस शख्स से कहा कि तुम अलग ही रहो, तुमको मेरे हाथ पर हाथ रखने की जरूरत नहीं है। रिवायत में आता है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मजजूम जुजाम यानी जिसको कोल्ड वगैरह की बीमारी हो उससे दो गज के फासले पर हो। दो गज का मतलब दो हाथ से ज्यादा दूरी के फासले पर हो, सोशल डिस्टेंस जिसको हम आप कहते हैं। अल्लाह के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी अहादीस के अंदर बयान किया। तो मैं ये कह रहा था कि तंदुरुस्ती हासिल करने के लिए, बीमारी से अपने आप को बचाने के लिए जो भी तदाबीर इख्तियार की जा सकती है करना चाहिए। अपने आप को सेहत और आफियत के साथ, तंदुरुस्ती के साथ रखने की हर तदबीर को इख्तियार करना, ये कुरान हदीस शरीयत दीन मजहब के खिलाफ नहीं है, बल्कि अल्लाह के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सही तरीका नहीं है। तो नंबर एक, उस नेमत की कदर किया। नंबर दो, उस नेमत पर अल्लाह का शुक्र अदा किया जाए। अल्लाह आपका बेहद शुक्र अदा करते हैं कि आपने बीमारी से बचा कर रखा, आपने सेहत और आफियत के साथ रखा। अल्लाह आपका हम हर वक्त शुक्र अदा करते हैं कि आपने इस वबा से हमको, हमारे समाज को, हमारे दोस्त को, अहबाब को बचा कर रखा। शुक्र अदा किया जाए अल्लाह तबारक व तआला का, ये दूसरा काम है। और तीसरा काम यह है कि उस नेमत का सही इस्तेमाल किया जाए, उस नेमत को सही तौर पर इस्तेमाल किया जाए। अल्लाह तबारक व तआला ने हमको और आपको तंदुरुस्ती के साथ रखा, बीमारी से हमें और आपको बचा कर रखा। हम और आप इसकी कदर करें, इस पर अल्लाह का शुक्र अदा करें, और कबल इससे कि कोई बीमारी हम पर आए, हम और आप इस नेमत का सही इस्तेमाल करें। और सही इस्तेमाल करने का मतलब यह है कि अल्लाह की दी हुई सेहत, अल्लाह की दी हुई इस नेमत को अल्लाह की इबादत में खर्च करें। अल्लाह की सेहत भी है, हम खड़े होकर नमाज पढ़ सकते हैं, हमको नमाज का इंतजाम करना चाहिए। कुरान की तिलावत कर सकते हैं, कुरान की तिलावत का इंतजाम करना चाहिए। हम अपना काम कर सकते हैं, अपनी ड्यूटी हलाल कमाई के लिए कर सकते हैं, ड्यूटी करना चाहिए। अपने आप को सुस्त बनाकर और अपने आप को बीमार बनाकर नहीं रखना चाहिए। अल्लाह की एक नेमत है सेहत और तंदुरुस्ती, और दूसरी नेमत है वक्त, समय, टाइम। कुरान करीम में अल्लाह तबारक व तआला ने जगह जगह मुख्तलिफ औकात की कसम खाकर अपनी बात बयान की। वल असर, कसम है जमाने की, कसम है असर के वक्त की। वल पद, कसम है पदर के वक्त की। वल शम्स व दुहाहा, कसम है चाश्त के वक्त की। तो मुख्तलिफ, वल लैल इज़ा सजा, कसम है रात की जब वो तारीख हो जाए, जबकि वो छा जाए। तो मुख्तलिफ औकात की अल्लाह ने कसम खाकर फिर अपनी बात को बयान किया, गोया के वक्त ये अल्लाह की बहुत बड़ी नेमत है, बहुत बड़ी नेमत है। गनीमत जान लो, मिल बैठने को जुदाई की घड़ी सर पे खड़ी है। आज हमारे पास अल्लाह ने वक्त दिया, अल्लाह ने फरागत दी, हम और आप सुनने के लिए आज एक साथ एक मस्जिद में बैठे हैं, एक साथ अल्लाह ने चाहा तो हम और आप जुमे की नमाज अदा करेंगे। लेकिन अगला जुमा आते आते हम सारे के सारे फिर यहाँ जमा हो जाए, इसकी कोई गारंटी नहीं। इसलिए मेरे भाइयों, वक्त की कदर करो, और वक्त की कदर करने का मतलब यह है कि अल्लाह के वास्ते ये जो लॉकडाउन का सिलसिला और जमाना चल रहा है, जिसमें बहुत से हमारे नौजवान साथी, बहुत से हमारे बच्चे अपने मदरसे और स्कूल के काम से बिल्कुल फारिग, बहुत से नौजवान दोस्त अपने काम, अपनी ड्यूटी, अपनी कंपनी के बंद हो जाने की वजह से घरों में पड़े हुए हैं। वक्त की कदर कर लीजिए, वक्त जाने के बाद फिर दोबारा वापस नहीं आए। जो वक्त चला जाए, जो वक्त गुजर जाए, गया वक्त फिर हाथ आता नहीं। बिल्कुल मदरसा सालून में अव्वल दौम सौम में जब पढ़ते थे, उस वक्त किताब में आप हजरात ने ये शेर पढ़ा था, सदा ऐसे दौड़ा, क्या है, गया वक्त फिर हाथ आता नहीं, सदा ऐसे दौड़ा दिखाता नहीं,
हमेशा ऐश का आराम का जमाना नहीं आता है और हमेशा वक्त आपका साथ दे और वक्त अपनी जगह पर बाकी रहे, ये हमेशा तो दूर की बात कभी भी नहीं होता। लिहाजा वक्त की कदर कीजिए और वक्त की कदर करने का मतलब यह है कि 24 घंटे का हर शख्स को चाहिए, चाहे अमीर हो चाहे गरीब हो, चाहे बच्चा हो जवान हो बूढ़ा हो, अल्लाह के वास्ते अपने वक्त का एक रूटीन बनाइए, एक निजाम बनाइए और अपने उस रूटीन के मुताबिक अपना वक्त गुजारिए। क्या मतलब होता है? अपने काम भाव को छोड़कर मोबाइल को लेकर पड़े हुए हैं व्हाट्सएप में, फेसबुक में और न जाने किस किस तरह के गंदे गंदे प्रोग्राम और कामों में हमारा मुबतला होकर अपना कीमती वक्त जाया करते हैं। हमारे बुजुर्गों का, हमारे इस्लाम का, सहाबे किराम का, अल्लाह के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये तरीका नहीं। हजरत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के बारे में आता है कि जब वो किसी को पालतू देखते थे, किसी काम में नहीं, यूं ही वक्त गुजार रहा है, यूं ही गली में चक्कर लगा रहा है, गप्पे मार रहा है, तो उसको कोड़े लगाया क्या करते, कोड़े लगाया करते थे, अरे तुमको कोई काम नहीं, जाकर काम करो, अगर कुछ नहीं है तो अल्लाह की इबादत करो, अल्लाह की बंदगी करो, कुरान की तिलावत करो। इसलिए मेरे नौजवान साथियों, हम और आप अपनी जिंदगी की कदर करें, हम और आप अपने वक्त की कदर करें, हम और आप अपनी सेहत की कदर करें और अल्लाह के वास्ते कबर इससे कि हम और आप पर बुढ़ापा आ जाए, कबर इससे अल्लाह न करे कोई मोहनी बीमारी हमको और आपको लाजिम हो जाए और उस वक्त फिर हम और आप अल्लाह से ये कहें, ए अल्लाह हम तो बूढ़े हो गए, ए अल्लाह हम तो खड़े नहीं हो सकते, ए अल्लाह हम झुक नहीं सकते, हम कुर्सी पर नमाज पढ़ने वाले बन जा, बैठकर इशारों से नमाज पढ़ने वाले बन जा, उस वक्त जाकर पछताएंगे, अफसोस करेंगे, ये आपका अफसोस करना बेकार होगा। ये जो बीमारी का जमाना, लॉकडाउन का इतना लंबा अरसा और जमाना गुजरा, सही बात कितने उलमा ने आप लोगों को बताया कि ये सारी बीमारियां, सारी परेशानियां गुनाहों की वजह से आती है। हमारे और आपके गुनाहों की वजह से इस तरह की परेशानियां हम पर और आप पर मुसल्लत होती है। हम और आप अपने आप को गुनाहों से बचाने की कोशिश करें, अल्लाह के तरफ आने की कोशिश करें, मस्जिदों के साथ अपना रिश्ता, नमाजों का एहतमाम, कुरान की तिलावत का एहतमाम। लेकिन मेरा अपना जो एक तजिया है वो ये है कि और दिनों के मुकाबले में हमने और आपने गुनाहों के नाम को बढ़ा दिया। आज से तकरीबन 5-6 महीना कबल काजू देवबंद के बड़े बड़े असातिज़ा और जमीयत उलमा हनीफ के बड़े बड़े जिम्मेदार की दिल्ली में मीटिंग हुई और उसमें मुख्तलिफ इलाके की खबरें आई, मुख्तलिफ इलाके से कारगुजारियां आई कि इस लॉकडाउन के जमाने में खास तौर पर नौजवानों के अंदर दो गुनाह के काम में इजाफा हो गया। नौजवान गुनाह का काम जो क्या करते थे, अब दो काम ज्यादा से ज्यादा होने लगा है। उनमें से एक काम शराब, नशाखोरी यानी ताली, गंजा, पान, चर्स, इस तरह की चीजों में नौजवानों ने अपना एनर्जी और अपना वक्त ज्यादा खर्च करना शुरू कर दिया। कोई काम नहीं, टेंशन है तो चलो थोड़ा सा पी लेते हैं, टेंशन फ्री हो जाएगी। एक और दूसरी जो बात बुजुर्गों के सामने आई वो बात थी मोबाइल के गुनाह की बात, कि आमतौर पर कोई काम नहीं, माँ बाप भी टेंशन में, कोई इनकम नहीं, कोई इनकम का सोर्स नहीं, बच्चे जवान है मुंबई में या कहीं और काम कर रहे थे, वहां से घर आ गए, यहाँ कोई काम नहीं, अब मोबाइल लेकर कहीं रोड पर, कहीं खेत में, कहीं और पड़ा हुआ है और घंटों का घंटों मोबाइल में अपना वक्त जाया करता है। याद रखिए, लतुसअलुन्न यौमइज़िन अनिल नईम, कयामत के दिन अल्लाह ताला एक एक नेमत का सवाल करेगा और ये जो दो बड़ी नेमत है, सेहत, तंदुरुस्ती और वक्त, इसके बारे में भी सवाल होगा, हम और आप वहां जवाब नहीं दे सकेंगे। अल्लाह के वास्ते अपने आप अपनी जिंदगी को बदलिए, मस्जिदों के साथ, नमाजों के साथ, कुरान की तिलावत के साथ, दीनी किताबों के साथ अपना रिश्ता मजबूत करके
गुनाहों के काम से अपने आप को बचाने की मुकम्मल कोशिश कीजिए। अल्लाह तबारक व तआला हम सब की, पूरी उम्मत की, बल्कि पूरी इंसानियत की इस वबा से हिफाजत फरमाए, और ये जो वबा है अल्लाह ताला इसको जहन्नम की आग में जाकर जला दे और मामूल की जिंदगी बहाल कर दे। वाहु दावा अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।